भूकंप एक ऐसी आपदा है जिससे कुछ ही क्षणों में भयंकर बर्बादी हो जाती है। इसीलिए आपने भूकंप से बड़ी बड़ी इमारतों को गिरते देखा होगा, धरती को फटते देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी देखा या सुना है कि किसी भूकंप ने नदी के बहाव को ही उल्टा कर दिया हो? नमस्कार दोस्तों, मैं हर्षित वर्मा और आप देख रहे हैं फैक्ट क्रेजी। जी हाँ दोस्तों, ये हकीकत है। इतिहास में एक भूकंप ऐसा भी आया था जिसने एक विशालकाय नदी के बहाव को ही उलट कर रख दिया था। ये बात है 16 दिसंबर 1811 की। इस दिन इतना तेज भूकंप आया था कि मिसिसिपी नदी बहाव की उल्टी दिशा में बहने लगी थी। क्या इससे पहले आप ये जानते थे? ऐसी अमेजिंग वीडियोस के लिए हमारा चैनल फैक्ट क्रेजी सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो करना मत भूलिएगा।